हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ अयान अशरफ और आज का हमारा जो टॉपिक है वो है गुजर डॉग एंड बकरवाल डॉग के बारे में। यहाँ पे काफ़ी लोगों का कंसेप्ट ये है कि गुजर और बकरवाल डॉग एक ही है, सेम ब्रीड। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि ये सेम ब्रीड नहीं है। ये थोड़ा सा हम लोगों के बीच में कन्फ्यूजन हो चुका है, जो कि आपको मैं बता देता हूँ कि जो बेसिकली जो ये गुजर डॉग होता है, पहले मैं बता देता हूँ गुजर और बकरवाल के बीच में क्या फ़र्क है। बकरवाल का मतलब होता है जो भेड़ बकरियाँ पाले, जिसका काम ही यही होता है, जिसके पास भेड़ बकरियाँ उन्हीं का कारोबार वो करे। और गुजर का मतलब वो होता है जो कि हाई ऑल्टीट्यूड पे रहते हैं लोग, मतलब कि जो बैकवर्ड एरिया के लोग होते हैं उन्हें हम लोग गुजर कहते हैं। वो बैकवर्ड एरिया के पास जो कुत्ते होते हैं उनको हम गुजर डॉग्स कहते हैं, जो कि उतने हैवी नहीं होते। वो एग्रेसिव टेरिटोरियल तो होते हैं लेकिन उतने हैवी नहीं होते, हैवी बोन के कुत्ते नहीं होते। अब यहीं पे बात आती है बकरवाल डॉग की। बकरवाल के पास जो कुत्ता होता है वो काफ़ी अच्छे साइज़ का हैवी बोन कुत्ता होता है, जो कि ऑलमोस्ट तिब्बतियन मैस्टिफ के जैसा ही होता है, वैसा ही बड़ा तगड़ा कुत्ता होता है। और कि मैं आपको बता दूं कि अगर दो बकरवाल डॉग मिल जाए तो वो एक पैंथर या लेपर्ड को आराम से मार सकते हैं। बकरवाल के पास जो कुत्ते होते हैं वो इसी प्रोसेस के लिए बने होते हैं कि वो जो उसका जो स्टॉक होता है, भेड़ बकरियाँ वगैरह होते हैं, तो उन लोगों को वो उन चीज़ों को बचाए। लाइक वाइल्ड एनिमल, लाइक भालू होता है, यहाँ कश्मीर में पाए जाते हैं, ये ब्राउन बियर पाए जाते हैं, उनसे बचाए। लेपर्ड वगैरह पाए जाते हैं, माउंटेन लेपर्ड, उनसे बचाए। तो वो उसी चीज़ जो गुजर के पास होते हैं वो कुत्ते वो उतने हैवी बोन नहीं होते, वो भालू वगैरह को ऐसे बीट नहीं करते, वो साइज़ में भी छोटे होते हैं और हैवी भी उतने नहीं होते, वो पतले होते हैं। और जो बकरवाल के कुत्ते होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा हैवी बोन होते हैं। मैंने इससे पहले एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मेरे पास एक वाइट कुत्ता है। वो ज़्यादा बड़ा वीडियो नहीं है, कैमरा उतना साफ़ नहीं था उस टाइम, तो ज़्यादा क्लियर नहीं आ पाया वो। उसमें आप देख सकते हैं वो 4 मंथ्स का बेबी है। वो बकरवाल डॉग ब्रीड है, वाइट कलर का डॉग है उसमें, वो काफ़ी हैवी बोन है। उससे पहला मेरा दूसरा वीडियो अपलोड आया है, पहला वाला, वो गुजर डॉग है। वो देख सकते हो उसमें और इसमें कितना फ़र्क है। जो पहला वाला डॉग था मेरे पास वो गुजर का था, वो ऑलमोस्ट बड़ा ही था वो उस एज में, लेकिन उतना हैवी नहीं था वो। तो आप उसमें भी जान सकते हैं कि फ़र्क कितनी ज़्यादा होती है गुजर और बकरवाल के बीच में। बकरवाल डॉग काफ़ी हैवी बोन होता है, अच्छा प्रोटेक्ट करता है, वो आराम से बियर या लेपर्ड जो हो उसके साथ अच्छे से फाइट कर सकता है। और गुजर डॉग जो होता है वो उतना हैवी नहीं होता है, वो उतनी फाइट नहीं कर सकता है। और इंशाल्लाह इसके बाद मेरी दूसरी वीडियो आ रही है जिसमें आपको पूरा मैं क्लियर करके दिखा दूंगा गुजर डॉग और बकरवाल डॉग के बीच में कितनी डिफरेंस है। उसमें मैं वीडियो डाल दूंगा गुजर डॉग की भी और बकरवाल डॉग की भी। तब तक के लिए मैंने सोचा पहले ये कंसेप्ट क्लियर हो जाए ताकि आपको मेरी दूसरी वीडियो आराम से समझ आ जाए कि डिफरेंस कितनी है। तो सब्सक्राइब माई चैनल, प्रेस द बेल आइकन एंड स्टे कनेक्टेड।